This is the file that all of you should have with you, session 6 before. Okay, so it has multiple tabs. We want to be in this first example here, that is on commissions. So remember last time we discussed a few functions. So we started with VLOOKUP last week, and after that we said that the same thing that VLOOKUP does can be achieved by combination of two other functions. That also helps us to be more flexible in what we are able to do. So for example, VLOOKUP mein aap sirf jo hai jis cheez ko aap search karte hain uske right side se koi information utha sakte hain, right? Index match mein kya hota hai, you don't have to be restricted by anything like that. Aap कोई जो जो भी सर्च कर रहे हैं उसके लेफ्ट से भी उठा सकते हैं, राइट से भी उठा सकते हैं, सो दैट्स नॉट एन इश्यू. सो आपको कोई चीज कॉपी या पेस्ट नहीं करनी पड़ती अपने ओरिजिनल टेबल के अंदर. सो दैट्स वेयर इंडेक्स मैच इज मच मोर फ्लेक्सिबल. एंड वी ऑल्सो डिस्कस्ड कि आप इसको डायनामिक किस तरह से कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, रिमेंबर वी हैड टू बेसिकली इनपुट कि आपने कौन सा कॉलम नंबर उठाना है जाके किस टेबल के अंदर से. तो आपको एक तो तरीका ये था कि आप देखें जाके पहले टेबल के अंदर कि कॉलम नंबर कौन सा है, whether it's 7, whether it's 8, whether it's 24, whether it's 100 something. आप पहले जाके कॉलम नंबर जाके फाइंड करें और आप वो कॉलम नंबर यहाँ पे मैनुअली इनपुट करें. That's one way of doing this, right? But then we said we can also automate this thing कि आप automatically using the match function ये सर्च कर सकते हैं कि आपको कौन सा कॉलम जाके वहां से उठाना होगा. ठीक है, so I hope you were clear with most of what we did last time, and you would have already reviewed that again. So remember, all the files that we are working on are uploaded on Google Classroom, both the before versions jo hum jisse start karte hain, and also the after versions jo hum sab kuch jo complete kar lete hain uske baad jo final version hota hai, that's also uploaded on Classroom at the end. Theek hai. And similarly, the videos are also uploaded on YouTube. So अगर आपको कोई चीज जो है review करनी है, पूरा lecture आपको एक दफा से दोबारा से उसको एक दफा go through करना है, you have the option of watching the recording as well. और उसको pause करके दरमियान में आप वही चीज जो हम वहां पे कर रहे होते हैं उसको खुद से attempt भी कर सकते हैं. All right. So I would recommend जब आप videos देख रहे हो, one way of saving your time is कि उसमें ना एक speed की option होती है. So you can, for example, run it on 1.25 times the speed. और उसपे आप थोड़ा सा वो जल्दी चलना शुरू हो जाएगा. So whenever you want to stop, you can pause and apply anything that you've learned on your own Excel files. और फिर आप दोबारा से जाके उसको continue करें. So make sure you are practicing on whatever we are covering here. Achha, remember when we were doing VLOOKUP, iske andar multiple inputs hote the. So if I have this function VLOOKUP, I've got four options here. Lookup value, ye aapko bata deta tha ki aapko kaun si value jaake search karni hai dusre table ke andar. Then you had table array, kis table mein aapke jaake aapko search karna hai. Then you had column index number, which used to tell you के आपको उस टेबल में से कौन सा कॉलम नंबर उठाना है, राइट? एंड देन द फाइनल थिंग वाज रेंज लुकअप. एंड आई टोल्ड यू कि ये जो रेंज लुकअप है, द लास्ट वैल्यू है यहाँ पे, इसकी दो ऑप्शंस होती हैं. सो इट्स अ लॉजिकल वैल्यू टू फाइंड द क्लोजेस्ट मैच इन द फर्स्ट कॉलम, यानी अप्रोक्सीमेट मैच को कहते हैं, उसके लिए आप ट्रू यूज करते हैं. और अगर आपको एग्जैक्ट मैच चाहिए हो तो उसके लिए आप फॉल्स यूज करते हैं. आई टोल्ड यू के इन मोस्ट केसेस यू आर गोइंग टू बी यूजिंग फॉल्स, आप एग्जैक्ट मैच को यूज कर रहे होंगे. अप्रोक्सीमेट मैच जो है इसका इस तरह से इम्प्लीमेंटेड है, इट डजंट रियली वर्क द वे यू वुड थिंक इंट्यूटिवली इट शुड वर्क. आई विल शो यू एग्जैक्टली कि इसमें ये किस तरह से चलेगा. ठीक है, सो टुडे व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज वी आर गोइंग टू डिस्कस वन example where this
range lookup when it's made equal to true, when this thing can actually be useful. Okay, आप इसको false की बजाय जब true कर दें तो ये कब जो है ये चीज आप apply कर सकते हैं और कब ये चीज use कर सकते हैं instead of using something else that we've discussed before. So that was a quick overview of what we want to do in the first few minutes today. So VLOOKUP में आपके पास different inputs की options होती थी. Last option थी range lookup. उसकी value हमने कहा था कि हम false रखते हैं in most cases. We want to discuss today कि जो true वाला case है उसके अंदर इसका क्या यूज हो सकता है, true वाला case कहाँ पे यूज हो सकता है. ठीक है, so that's what we're going to discuss today. Okay, so before that, let me actually show you how this VLOOKUP function with the true parameter really works. So let me have some text here. So I'm so let me write down some names here. Yavar Bilal Shukufa, we've got Aisha, Osama, Samir. Okay, so we've got some names here. Let me write down all of them. अच्छा, so let's keep it like this. So let's say इनके आगे कुछ जो है numbers लिखे हुए, random numbers. Right, we've got some numbers like this. Okay. Now in another table, so this is one table where we have the names and let's say scores and some anything. Yeah, let's say their IDs, name and ID. But IDs have to be unique, so let me change these a bit. So yes, so this is how it looks like. So this is a table now in which I've got some information. Now let's say I've got another table where I have name and ID. I've got some of these names here. I've got Aisha, I've got let's say Samir, and I've got Yavar. Okay, I've got three names here. And what I want to do is, based on these names, I want to extract what their IDs are from this other table. Okay, that's what we want to do. So that's the sort of, you remember, we can do this using VLOOKUP, we can do this using index match, both of them are possible. So let's try VLOOKUP here and see how it works. So how would you actually go about this? So ab kya karenge, ab VLOOKUP likhenge. Then what you're going to do is you are going to add the lookup value, kis value ka apne jaake search karna hai, apne Aisha ko search karna hai in the other table. That's the first argument. Second argument is column index number up, no, sorry, the second argument is table array. So aap pura table select kar lenge, isko fix kar denge because they do not want this table to be moving. Aap F4 press kar denge, wo fix ho gaya. Then you've got the column index number. Aapko kaun sa column uthana hai, you want the second column. And then the last argument used to be false because hame exact match chahiye. Okay, so this is how it can work. Humne enter kiya, hame ye information yahan se mil gayi. Aisha ke against we've got 14. Samir against we've got 47, and then for Yavar we've got 63. So we've got IDs for all of them here, right? So this works as we expect it to work. Okay, now what happens if I change this last statement false to true? Okay, false pe likha hua tha exact match, true pe likha hua approximate match. Okay, so approximate match mein dekhen kya hota hai. अप्रोक्सीमेट मैच इंट्यूटिवली यू वुड थिंक अगर तो उसको एग्जैक्ट वही चीज मिल जाती है वहां पे तो फिर तो उसको वही रिटर्न करना चाहिए बिकॉज आयशा इज इवन अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू आयशा, वो उस किसी और के इक्वल तो नहीं होंगे ना यहाँ पे उनका नाम जो है किसी और के नाम के इक्वल नहीं हो सकता एग्जैक्ट, राइट? बट वेन यू डू दिस लेट्स सी व्हाट यू एक्चुअली एंड अप गेटिंग. सो इसको ट्रू करें. ओके, यू मेक इट ट्रू और इसको मैंने एक्सटेंड कर दिया नीचे.
जब आप उसको ट्रू करते हैं ना, दीज आर द रिजल्ट दैट यू एक्चुअली गेट. सो आयशा पे यू गेटिंग 24, ओके. समीर पे यू गेटिंग 14, समीर पे आपको ये 14 वाला रिजल्ट मिल रहा है. यावर पे यू गेटिंग 47, दैट्स दिस लास्ट रिजल्ट हियर. ठीक है, सो दिस इज, दीज आर द रिजल्ट्स दैट यू आर गेटिंग. कि यावर को जब आपने अप्रोक्सीमेट मैच किया, उसने ये समीर की वैल्यू रिटर्न कर दी. जब समीर को आपने अप्रोक्सीमेट मैच किया यहाँ पे, इसने आपको क्या रिटर्न कर दिया यहाँ से, 14 आयशा की वैल्यू रिटर्न कर दी. जब आयशा यहाँ पे आपने इनपुट किया, तो इसने आपको अहमद की वैल्यू रिटर्न कर दी. सो इट डज नॉट रियली मेक लॉट ऑफ सेंस. ठीक है, दैट्स व्हाट द पॉइंट इज. अप्रोक्सीमेट मैच जो है, इसमें जो आपको लगता है कि जिस तरह से इंप्लीमेंट हुआ होगा, इट्स नॉट लाइक दैट. फॉर एग्जाम्पल, आयशा को अप्रोक्सीमेट मैच का मतलब ही होना चाहिए था कि मैं आयशा के स्पेलिंग, लेट्स से यहाँ से मेरे से गलत हो गया है कुछ. फॉर एग्जाम्पल, मैंने यहाँ पे ई की जगह आई लिख दिया, राइट. सिमिलरली समीर में मैंने ये यूज कर लिया, यावर में आई रोट दिस. अप्रोक्सीमेट मैच में एसेंशियली क्या करना चाहिए, इट शुड बी एबल टू पिक आपके, अच्छा ये आयशा इज वेरी सिमिलर टू दिस आयशा, सो इट शुड बी एबल टू रिटर्न 14 हियर. But this is not how it works. Okay? So let me show you how it really works then. Agar is tarah nahi hota, to phir kaise hota? Phir kya cheez apply hoti hai aur kaise apply hoti? So let's look at that now. All right. So iske liye, the first thing that you need, that you would need to do is ke aapka jo column hai, वो सॉर्टेड होना चाहिए. ठीक है, जो चीज आप सर्च कर रहे हैं ना, दैट्स कॉलम हैज टू बी सॉर्टेड. दैट्स द फर्स्ट थिंग दैट यू नीड टू रिमेम्बर. ठीक है, सो फॉर एग्जांपल, ये नेम्स का कॉलम है यहाँ पे. हम यहाँ पे इसको क्या करते हैं, इसको सॉर्ट कर देते हैं ए टू जी. ठीक है, इसको हमने सॉर्ट कर दिया ए टू जी. नाउ दिस इज एन अल्फाबेटिकल ऑर्डर. This is an alphabetical order. मैं यहाँ पे इसको exact पहले values डाल देता हूँ. आयशा, we had समीर, then we had यावर. So these were the actual values there. अच्छा, जब हमने इसको sort कर दिया like this, अब देखिए sort करने के बाद मुझे True वाले केस के अंदर भी अप्रोक्सीमेट मैच यूज करके भी मुझे क्या रिजल्ट मिल रहा है. आयशा पे आई एम गेटिंग 14, दैट्स करेक्ट. समीर पे आई एम गेटिंग 47, दैट्स आल्सो करेक्ट. यावर पे आई एम गेटिंग 63, दैट इज आल्सो करेक्ट. ओके, सो जब सॉर्टेड होगा एग्जैक्ट के केस में, इट्स गोइंग, जब सॉर्टेड होगा तो आपके अगर बिल्कुल इक्वल है एक दूसरे के, तो इट्स गोइंग टू रिटर्न यू द करेक्ट थिंग. ठीक है, सो दैट, सो दिस वे इट वर्क्स. ठीक है, देखिए आयशा पे आपको आयशा की ही वैल्यू रिटर्न कर रहा है, समीर पे आपको समीर की ही वैल्यू रिटर्न कर रहा है, यावर पे आपको यावर की ही वैल्यू रिटर्न कर रहा है. सो दिस इज टोटली फाइन इवन व्हेन यू यूजिंग ट्रू. लेकिन कब है, जब आपने अपने नामों को यहाँ पे सॉर्ट कर दिया, उससे पहले नहीं था, नहीं सही रिजल्ट मिल रहा था. सो दिस सॉर्टिंग इज इम्पॉर्टेंट. ओके, सो दैट्स द फर्स्ट थिंग. एंड देन लेट्स सी हाउ द अप्रोक्सीमेट मैच थिंग वर्क्स नाउ. ठीक है, so let me change these names a bit now. So this is Aisha here. Here we've got Samir like this, or let's say it's going to be our name for them. So I could be using let's have another E here, and here you could have another A. Okay. अब देखें, मैंने इन वैल्यूज को थोड़ा सा चेंज किया कि नाउ दीज आर नॉट एग्जैक्ट मैचेस, दीज आर नॉट एग्जैक्ट मैचेस. अब देखें मुझे क्या रिटर्न कर रहा है. आयशा पे आई एम गेटिंग 14 एज द रिजल्ट. ओके, ठीक है, दैट मेक्स सेंस. आयशा पे मुझे सही वैल्यू मिल रही है. समीर पे आई एम गेटिंग 34. वेल, आई शुड हैव बीन गेटिंग 47, लेकिन मुझे इससे ऊपर वाली वैल्यू मिल रही है, दैट वॉज 34. दैट्स अ प्रॉब्लम. Okay, यावर पे आई एम गेटिंग 45, एंड दैट्स अ सिमिलर प्रॉब्लम कि मुझे इसकी बजाय 63 के बजाय आई एम गेटिंग 45.
ठीक है, सो दैट्स ऑल्सो नॉट द वे इट शुड हैव बीन. ठीक है, सो लेट मी शो यू नाउ हाउ दिस फंक्शन वर्क्स. ये क्या कर रहा होता है. सो व्हाट हैपेंस व्हेन यू आर यूजिंग ट्रू इज, जब आप ये ट्रू यूज करते हैं तो ये क्या होता है, एक तो आपकी जब ये चीज सॉर्टेड है ओनली देन इट्स गोइंग टू वर्क द वे यू एक्सपेक्टेड टू. और उसमें भी कैसे होगा, ये देखेगा कि अच्छा आयशा, या आयशा को यहां से उठाएगा, इस नाम को यहां से उठाएगा, इस कॉलम पे जाएगा, इस टेबल के अंदर, इट विल स्टार्ट सर्चिंग फ्रॉम द टॉप. ठीक है, सो पहले वो ये फर्स्ट नेम पे सर्च करेगा, अच्छा डज इट मैच, इफ इट डजंट तो फिर ये आगे मूव करता जाएगा इस तरह से. ठीक है, सो दैट्स द फर्स्ट थिंग. एंड सिंस इट इज सॉर्टेड तो ये क्या होगा, अब देखें आयशा में ए वाई आई आ रहा है और यहां पे इस आयशा में क्या आ रहा है, ए वाई ई, राइट, इसमें क्या आ रहा है ए वाई ई, इसमें क्या आ रहा है ए वाई आई. तो अल्फाबेटिकली जब आप इसको देखेंगे, ये वाला ये जो आयशा है ए वाई आई, इट शुड एक्चुअली बी कमिंग आफ्टर आयशा, आफ्टर दिस आयशा एंड बिफोर बिलाल. यहां पे इस जगह पे दरमियान में आना चाहिए, ठीक है, बिलाल से पहले और आयशा के बाद. ये मैं सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूँ, आई शो यू वाई दिस इज इम्पोर्टेंट. इसी तरह समीर जो है, इसको आप देखें, ये समीर इसमें दो ईज है, इस समीर में यू गॉट थ्री ईज. तो अल्फाबेटिकली क्या होगा, दिस समीर हियर, अब देखें इसमें ट्रिपल ई है, तो यानी सेकेंड ई के बाद जो थर्ड ई है, ई आपका पहले आता है आर से. इसका मतलब है कि ये वाला समीर जो यहाँ पे ये वाला है जो मैंने शेड किया यहाँ पे, दिस हैज टू कम बिफोर दिस समीर अल्फाबेटिकली. तो ये भी इस बिलाल के बाद आएगा और समीर से पहले आएगा, सो पूरी भी समवेयर हियर. ठीक है, बिलाल के बाद इसको रिज्यूम कर लें और समीर से पहले. ठीक है, अच्छा इसी तरह यावर देखें, ये यावर इसमें वाई ए डब्ल्यू है, इसमें वाई ए ए है. सो दिस यावर हैज टू कम बिफोर दिस वन, तो ये उसामा और यावर के दरमियान में आएगा. सो दैट्स गोइंग टू बी समवेयर अराउंड हियर, ये यहां पे आना चाहिए उसामा के बाद और इस यावर से पहले. जस्ट टू मेक इट क्लियर, इसको ना थोड़ा सा यहाँ पे ब्लैंक सेल्स इंक्लूड कर देता हूँ, सो दैट इट्स अ बिट क्लियर. सो दिस इज व्हाट आई मीन, ये जो आयशा है, इट हैज टू कम बिटवीन दीज टू नेम्स, दिस समीर हैज टू कम बिटवीन दीज टू नेम्स, अल्फाबेटिकली यावर हैज टू कम बिटवीन दीज टू नेम्स. ठीक है, तब हो क्या रहा होगा, द फंक्शन इज गोइंग टू वर्क लाइक दिस, यहां से इस वैल्यू को उठाएगा, यहां पे जाके सर्च करना शुरू करेगा, अहमद पे सर्च करेगा, अच्छा अहमद को सर्च किया और इसे देखेगा, अच्छा आयशा जो है, ये आयशा जो सर्च कर रहा है, अल्फाबेटिकली ये अहमद के बाद आना चाहिए, पहले आना चाहिए, ये इसके बाद आना चाहिए, क्योंकि बाद आना चाहिए, इट विल कीप मूविंग ऑन. ओके, यहां पे मूव कर जाए. ओके, उसके बाद दोबारा से सर्च करेगा, इसको इसको और इसको मैच करेगा, ए वाई आई जो है ए वाई ई के बाद आना चाहिए, पहले आना चाहिए, इसके बाद आना चाहिए, इट विल कीप मूविंग ऑन, आगे चला जाएगा. अच्छा अब बिलाल पे पहुंच गया. ठीक है, अब ये फिर दोबारा से सर्च करेगा इस आयशा को और इस बिलाल को, कि यहां पे अब ये जो आयशा नेम है, ये इस नेम से पहले आना चाहिए या बाद में आना चाहिए. सो अल्फाबेटिकली दिस हैज टू कम बिफोर, सो दैट्स व्हाट इट मींस, कि ये यहां पे इस पोजीशन पे आना चाहिए. सो अब फंक्शन क्या करेगा, कि जहां पे आपके उसको पता चलता है कि मैं वैल्यू पीछे छोड़ा हूं कहीं पे, तो आपको वो लास्ट वैल्यू रिटर्न कर देगा. सो लेट मी शो यू लाइक दिस, पहले जो है यहां पे सर्च किया, उसको नहीं मिला, आगे चला गया, यहाँ पे पहुंच गया, यहाँ पे सर्च किया, अभी भी उसको लग रहा है कि ए वाई आई अभी बाद में आएगा आगे, तो वो आगे चला गया, आगे मूव कर गया. ओके, यहाँ पे पहुंचा, यहाँ पे तो उससे पता चल गया, अच्छा बिलाल पे पहुंच गए हम, यानी कि हमने ये वैल्यू कहीं पीछे दरमियान में मिस कर दी. तो अब ये क्या करेगा,
जो भी लास्ट वैल्यू थी इससे ऊपर वाली उसको रिटर्न कर देगा। सब ये ऊपर ऊपर जाएगा लास्ट वैल्यू पे, इसके सामने जो वैल्यू थी 14 ये यहां पर रिटर्न कर देगा। ठीक है, लेट्स लुक एट समीर नाउ। समीर के लिए भी देखें, ऊपर से सर्च करना शुरू किया, अहमद पे सर्च किया, नहीं मिला वहां पे, ओके आगे चले गए। आयशा पे सर्च किया, नहीं मिला। समीर शुड बी कमिंग आफ्टर दैट, क्योंकि वो जो है अल्फाबेटिकली बाद में आना चाहिए, यहाँ से भी आगे मूव करके। बिलाल को सर्च किया, अभी भी समीर बाद में आता है अल्फाबेटिकली, सो इट कीप्स मूविंग ऑन। ओके, इस समीर को सर्च किया। अच्छा अभी देखिये, ये समीर अल्फाबेटिकली हैज टू कम बिफोर द समीर। अब इसे पता चल गया कि अच्छा, आई हैव ऑलरेडी मूव्ड ऑन फ्रॉम व्हाट आई वांटेड, मैं अल्फाबेटिकली उससे आगे चला गया। तो अभी क्या करेगा, उससे पिछली वाली वैल्यू रिटर्न कर देगा। इससे पिछले कौन सी वैल्यू थी, ये बिलाल था और इससे आगे 34 था, ये इसने 34 यहाँ पर रिटर्न कर दिया। सिमिलरली यावर, ऊपर से चलना शुरू किया, यहाँ पे सर्च किया, नहीं मिला, यहाँ पे किया, नहीं मिला, यहाँ पे किया, नहीं मिला, यहाँ पे किया, नहीं मिला, आगे आगे यहाँ पे, इधर भी नहीं मिला, यहाँ पे आ गया, यहाँ से भी उसामा के भी बाद आना चाहिए यावर, फिर आगे मूव कर गया, इस यावर पे पहुंचा। अब इससे पता चला कि अच्छा, आई एम ऑलरेडी एट अ पॉइंट कि मैं इससे आगे मूव कर गया, तो यावर को मैं कहीं पीछे छोड़ा हूँ, इस वाले यावर को जो मैं सर्च कर रहा था। सो व्हाट इट्स गोइंग टू डू इज इट्स गोइंग टू रिटर्न द लास्ट वैल्यू, उससे ऊपर वाली। तो उसामा के अगेंस्ट 45 आ रहा था, ये 45 रिटर्न कर दिया। ठीक है, इट्स नॉट एज इजी टू अंडरस्टैंड द वेरी फर्स्ट टाइम, बट लेट मी जस्ट एड वन नेम हियर जस्ट टू शो यू कि उस पे फिर क्या करेगा। तो या सो लेट मी लुक एट द पार्टिसिपेंट्स नेम्स, हु एम आई मिसिंग हियर, सो आई एम मिसिंग शायान, सो लेट्स एड अनदर नेम शायान हियर। मैं यहां पे शायान एड कर देता हूं। ठीक है, देखिए शायान तो इसके अंदर कहीं भी नहीं है इस टेबल के अंदर। So let's see what happens when I apply the same formula here. The kya return milta hai, I'm getting 64 here, the 64 result mil jata hai. Any idea why I'm getting the 64, jo maine abhi dekha hai function kis tarah se chalna chahiye isme, what do you think? Why do you think I'm getting 64 as the result here? Any idea about this? How am I getting 64 as the result? Okay, Usama has raised his hand. Ji Usama. Sir, usne check kiya. Usama, can you please speak up a bit? Can you hear me, sir? Yes, now I can. सर आई थिंक उसने यावर तक चेक किया तो उसे 63 लास्ट वैल्यू मिली है उसे। ओके, लास्ट बट मैक्सिमम, सॉरी सॉरी सर, इट्स यावर 63। उसने शायान को सर इधर समीर और शगुफ्ता के कहीं दरमियान में, या शगुफ्ता और उसामा के दरमियान में कहीं से उसे उसने फाइंड नहीं। देखिए सर्च तो उसने नहीं पता ना कहां से स्टार्ट करना है, वो तो ऊपर से सर्च शुरू करेगा। सर्च तो हमेशा टॉप से शुरू होगी और वह अल्फाबेटिकली देखता जाएगा कि कहाँ पे मैं उस ऑर्डर उस अल्फाबेट से आगे चला गया, मैं पीछे रह गया। तो बेसिकली शायान जो है वो कहाँ पे आना चाहिए, आप सोचें कि अल्फाबेटिकली ऊपर से चलेंगे, शायान किन दो नामों के दरमियान में आना चाहिए? सर शगुफ्ता और उसामा के दरमियान, क्योंकि शगुफ्ता और उसामा के दरमियान, राइट? बिकॉज देखें SHA यहाँ पे सेम है, जी comes before Y, that means शायान जो है वो यहाँ पे शगुफ्ता और उसामा के दरमियान में यहाँ पे कहीं आना चाहिए नाम। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि ये algorithm क्या करेगा, function क्या करेगा, ऊपर से search करना शुरू करेगा, यहाँ पे search किया, इधर किया, इधर किया, यहाँ पे किया, यहाँ पे किया, शगुफ्ता पे पहुंच के भी इसको लग रहा है कि अभी आगे आएगा, because y comes after g, तो ये इससे भी आगे मूव कर जाएगा। जब उसामा पे पहुंचेगा इससे पता चलेगा अच्छा शायान तो कहीं पीछे रह गया, राइट? तो फिर ये क्या करेगा, जो प्रीवियस वैल्यू थी, जो लास्ट वैल्यू थी, उसके आगे जो नंबर था उसको रिटर्न कर देगा और यहाँ पे आपको 64 यहाँ पे रिटर्न मिल गया।
ठीक है, एनी क्वेश्चन ऑन दिस? इज दिस क्लियर टू एवरीवन? सर, ये इसके एल्गोरिथम में है कि वो सपोज जैसे शगुफ्ता और सामा के दरमियान शायान आया तो उसने 64 ही चूज किया, उसने प्रीवियस वैल्यू रिटर्न किया, 45 भी चूज, ऑफ कोर्स सर प्रीवियस की, उसके एल्गोरिथम में ही ये है कि उसने प्रीवियस करनी है, मतलब यस, सो दिस इज हाउ दिस फंक्शन वर्क्स, दिस इज हाउ दिस इज बेसिकली इंप्लीमेंटेड, कि जहां पे वो पहुंचता है, जहां पे वो उस वैल्यू को क्रॉस कर लेता है उससे प्रीवियस वैल्यू रिटर्न करता है हमेशा, अगर उसको एग्जैक्ट मैच नहीं मिलता ना तो वो उससे एक स्टेप आगे चला जाता है, और अगर उसको वहां पे पता चलता है कि वो आगे चला गया तो फिर उससे प्रीवियस वैल्यू रिटर्न करता है. दिस इज हाउ द फंक्शन इज बेसिकली इंप्लीमेंटेड. थैंक यू. ठीक है, इट डजंट लुक वेरी यूजफुल हियर, लेकिन अभी आपको इसकी एप्लीकेशन दिखाता हूं मैं कहां पे यूजफुल हो सकता है. यस, देयर वाज अनदर क्वेश्चन एज वेल. अस्सलाम वालेकुम सर. जी वालेकुम सलाम. सर मैंने पूछना था, जैसे ये आपने आयशा का नाम दिया, ठीक है, जैसे आपने एक टेबल्स में से आप वैल्यूज एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं जो हमें चाहिए, सर व्हाट इफ अगर हमारे पास एक और आयशा हो या एक जैसे दो नाम हो, ठीक है, पर आपने तो वन टाइम दिया हुआ, तो फिर वो दूसरे टेबल में से इस वैल्यू की जो आईडी है वो किस तरह एक्सट्रैक्ट करे, वो भी प्रॉब्लम नहीं होगा? यस यस, सो दैट्स अ लिमिटेशन ऑफ वीलुकअप एंड इंडेक्स मैच बोथ. अगर आपके पास इस टेबल के अंदर मल्टीपल नेम्स हैं दैट आर सेम, तो वो हम वीलुकअप और इंडेक्स मैच हमेशा क्या करेंगे, रिमेम्बर वेयर डू दे स्टार्ट सर्चिंग फ्रॉम, दे स्टार्ट सर्चिंग फ्रॉम द टॉप, तो उनको जो पहली वैल्यू मिलेगी ना वो हमेशा वो रिटर्न करते हैं. ठीक है, अगर यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल इस टेबल के अंदर 3 दफा बिलाल आ रहा है, तो अगर मैं बिलाल यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ तो जो पहला बिलाल उसको मिलेगा उसने उसकी वैल्यू वहां पर रिटर्न करनी है. ठीक है, सो वी लुकअप वर्क्स बेस्ट व्हेन यू हैव यूनिक वैल्यूज इन अ कॉलम. ठीक है, तो जनरली जो होते हैं डेटाबेस के टर्म्स में अगर हम बात करें तो कीज के ऊपर अप्लाई होता है, और यहाँ पे आप देखें यूनिक वैल्यूज के ऊपर अप्लाई होता है जनरली. अगर आपके पास कोई डुप्लीकेट वैल्यूज आ रही है उसके अंदर it's only going to return you the first value that you get. Okay, so Shehzad asks, what if you use Shah instead of Shayan? Okay, so let's try that. मैंने यहाँ पे Shah मैंने add कर दिया, and for Shah as well I'm getting 64 as the result. Why? Because देखिए ऊपर से search करना शुरू किया. अच्छा यस, ऊपर से सर्च करना शुरू किया तो देखें समीर पे पहुंच गए, शाह समीर के बाद आना चाहिए, शगुफ्ता पे पहुंच गए, अब देखें जी है यहाँ पे एच है तो शगुफ्ता के भी बाद शाह आना चाहिए, तो यहाँ पे पहुंच गए और बाद में उसामा है तो शाह भी शगुफ्ता और उसामा के दरमियान में आता है, उसके लिए भी उसामा पे पहुंच के उसे पता चलेगा आई ऑलरेडी मिस्ड शाह अबव, तो वो प्रीवियस वैल्यू पे रिटर्न कर देगा, दैट्स दिस 64, और उस पे भी आपको यही 64 रिजल्ट मिल रहा है. यस एग्जैक्टली, सो इट आल्सो कम्स बिटवीन शगुफ्ता एंड उसामा देयर. ओके, सो बट व्हाट वी हैव सीन हियर, इट डज नॉट रियली लुक वेरी यूजफुल. इसका क्या फायदा होगा, मैं शाह पे हमें शगुफ्ता का रिटर्न मिल रहा है, शायान पे भी हमें शगुफ्ता की वैल्यू मिल रही है, यावर पे हमें मिलना तो यावर चाहिए था बिकॉज वेरी सिमिलर टू दिस, लेकिन हमें वो क्या कर रहा है, हमें उसामा की वैल्यू रिटर्न कर रहा है, सो इट डजंट लुक वेरी यूजफुल हियर, राइट? सो टेक्स्ट के केस में इट्स नॉट रियली गिविंग अस द वैल्यूज दैट वी वुड एक्सपेक्टेड इट टू गिव. लेट मी टेक इट देयर, अगर उसको रिव्यू करना चाहे बाद में तो आप कर सकें, बट let me actually show you the real value of this VLOOKUP function now. Ab aapne dekh liya ki ye kis tarah se chalta hai, is implemented kis tarah se, so you understand the function now. Now let's see how it can actually be useful. Let's consider this example where you have information on some let's say salesperson. So you've got a company and it has some salespersons
एम्प्लॉयड, और उन सेल्स पर्सन को कमीशन मिलता है, ठीक है, उनको कमीशन मिलता है बेस्ड ऑन हाउ मच दे सेल इन अ मंथ. सो लेट्स से दे आर मेकिंग सेल्स बिटवीन जीरो टू $50,000 फॉर अ कंपनी इन अ पर्टिकुलर मंथ. जब इसके दरमियान में होंगे तो उनको क्या होगा, दे आर गोइंग टू गेट अ 5% कमीशन. सो पे आउट रेट का मतलब है कि उसका कमीशन का रेट क्या है, ठीक है. So when it's between, when the sales are between 0 to 50,000, you're getting 5%. When the sales are between 50,000 to 100,000, the salespersons are getting 7% commission. Agar wo 100,000 or 150,000 ke darmiyan mein sales karte hain, they get 10% commission. And then if they make sales above 150,000 and there's no limit after that, they get commission of 15% of that total value. All right, so this is how you have defined कि हर range के अंदर कितने कितने commissions मिलेंगे, ठीक है. So this is, you have this information stored in a table. तो ये एक fixed table है जिसके अंदर अपनी सारी ये value store की हुई है. Okay. Now let's actually come to some sales, some actual salespersons. ठीक है. So we've got four salespersons here. So 1, 2, 3, 4. Let me add some values here. So let's say this is salesperson ID. This is salesperson's name. And let's just add some values here. So we've got some salespersons here. We've got Samir. We've got Yabar. We've got Shigupta. We've got, let's say, Aisha from here. You got these names, okay? These are the salespersons, and we've got their IDs, and we've got their names, and we have information on how much they sold in a particular month. So, for example, Samir made sales of $55,000. Yavar made sales of $750,000. Shigupta made sales of $132,000. Aisha made sales of $100,001. Okay, ये उनकी sales की amounts यहाँ पे हमें show हो रही है. Now what you want to do is you want to do calculations for their commissions automatically. एक तरीका क्या है कि आप देखें यहाँ पे 55,000 है, आप देखें जाके अच्छा 55,000 किस range में अंदर के अंदर आता है, इस range के अंदर आता है. Okay. तो ये 7% कमीशन होना चाहिए, तो आप यहाँ पे 7% डाल, ठीक है, पे आउट रेट में. फिर आप उसको कैलकुलेट करिए, 750,000 है, ये कहाँ पे आना चाहिए, 150,000 से अबव है, तो ये 750,000 जो है इस पे 15% पे आउट होना चाहिए, यहाँ पे आप 15% लिखते, एंड सो ऑन, ठीक है. बट ऑफकोर्स इट्स नॉट वेरी एफिशिएंट. जब भी आपके टेबल, आपके सेल्स पर्सन इंक्रीज कर जाते हैं, या फिर आपको ये प्रोसेस बार बार करना होता है एवरी वीक और एवरी मंथ, it's not very efficient, right? आप इसको automate करना चाहते कि आपके पास sales amounts हो और आपके सारी calculations automatically हो जाए. Now one way would be कि आप complicated if conditions apply करें कि अच्छा if the payout is between these values तो आप ये payout, ये आप value assign करें. If the payout is between these two values तो आप ये commission दे. जिस तरह हमने grading वाले example में किया था, one way is to apply that कि आप if condition के अंदर एक और if condition, उसके अंदर एक और if condition, उसके अंदर एक और if condition, so you could have let's say four nested if conditions, and that it could work like that. That's totally fine, but you remember कि वो formula कितना ज़्यादा जो है lengthy हो गया था, and it becomes a bit difficult to understand as well. अगर उसके अंदर कोई भी आप छोटा सा syntax का error कर दें या कोई छोटी सी logical mistake हो जाए, It's generally a bit difficult to figure that out. So this is where this function VLOOKUP actually comes to the rescue. So what does this function do? हम क्या करते हैं
हम इन सेल्स टीयर्स की वैल्यूज को इस तरह से चेंज कर देते हैं such that we have their minimum values given here. ठीक है, so what does it mean? कि उस सेल्स टीयर के अंदर जो भी लोएस्ट नंबर है वो हम यहाँ पे इनपुट कर देते हैं. You're going to see how this is useful just now. लेकिन हम जो भी उस सेल्स टीयर की मिनिमम वैल्यू है ना वो हम यहाँ पे एक और कॉलम के अंदर ऐड कर देते हैं. सो इस रेंज के अंदर जीरो से स्टार्ट हो रही है ये वाली रेंज, हमने यहाँ पे जीरो डाल दिया. ये स्लैब जो है ये 50,001 से स्टार्ट हो रही है, हमने यहाँ पे ये डाल दिया. ये स्लैब 100,001 से स्टार्ट हो रही है, हमने ये इनपुट कर दिया. एंड सिमिलरली द लास्ट स्लैब स्टार्ट्स फ्रॉम 150,001, हमने यहाँ पे ये मिनिमम वैल्यू डाल दी. तो आपने ये मिनिमम वैल्यूज यहाँ पे इनपुट कर दी. Now there's a simple function that you can actually use instead of all those nested if conditions aur aapke paas ye sari calculations automatically ho sakte, and that's the VLOOKUP function with that true input. So let's see what we want to do here. Hum yahan pe VLOOKUP apply karte hain, hum search karna chahte hain 55,000 in the other table. Okay, so 55,000 is our VLOOKUP value. हमें जाके उस टेबल के अंदर सर्च करनी है. लेकिन अब देखें 55,000 तो यहाँ पे कहीं भी नहीं आ रहा इस पूरे टेबल के अंदर. 55,000 तो इसे कहीं भी नहीं मिलेगा. सो हाउ आर वी गोइंग टू गेट द वैल्यू द पे आउट रेट दैट कॉरेस्पॉन्ड्स टू 55,000. हम क्या करेंगे, जो भी हमने मिनिमम वैल्यूज वाला कॉलम डाला है इसमें जाके सर्च करेंगे. उसके लिए क्या तरीका होगा, आप अपने टेबल को यहाँ से स्टार्ट करेंगे ताकि, क्योंकि VLOOKUP remember ये आपके लेफ्ट मोस्ट कॉलम है, फर्स्ट कॉलम में हमेशा जाके सर्च करता है. सो अगर 55,000 सर्च करना है इस कॉलम के अंदर तो अपना कॉलम आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे और इस तरह से पूरा टेबल की आप जो है रेंज यहाँ पे इनपुट कर देंगे, उसको फिक्स कर देंगे. दैट्स द टेबल अवे 55,000. यू वांट टू सर्च 55,000 इन दिस टेबल, इनफैक्ट इन द फर्स्ट कॉलम हियर, दिस कॉलम. And then which column index number do you want in return? आपको payout rate चाहिए, that is the second column in this table that जो आपने input किया है. You put 2 here. And then instead of false, so let's say अगर मैं false यहाँ पे input करता हूँ मुझे क्या return मिलेगा? I'm going to get an error because इस column के अंदर तो उसको 55,000 कहीं नहीं मिलेगा. तो उसने error दे दिया because it was not able to find 55,000. लेकिन अगर हम यहां पे क्या करें, हम फॉल्स की जगह अगर 2 डाल दें, इसको एक्सटेंड कर दें, सो देखिए मुझे रिजल्ट्स क्या मिल रहे हैं. मुझे 55,000 पे आई एम गेटिंग 7%, व्हिच इज एग्जैक्टली व्हाट आई वांट. 750,000 पे आई एम गेटिंग 15%, व्हिच इज अगेन एग्जैक्टली व्हाट आई वांट. 132,000 इस रेंज के अंदर आ रहे हैं, उसको मुझे 10% मिल रहा है, दैट्स ऑल्सो करेक्ट. 100,001 पे मुझे 10% मिल रहा है जो इस रेंज के अंदर आ रहा है, दैट इज ऑल्सो करेक्ट. सो मैंने इसको ट्रू पे चेंज किया, आई एम गेटिंग ऑल द करेक्ट रिजल्ट्स हियर. हाउ इज इट रियली वर्किंग, सो लेट्स फिगर दैट आउट. सो रिमेंबर हमने यहाँ पे क्या किया था, अपने मिनिमम टीयर्स को कर दिया था फ्रॉम 0 टू 50,000, 200,001, 200,001. हमने मिनिमम वैल्यूज यहाँ पे सबकी लिख दी. सो रिमेंबर जब आप इसमें VLOOKUP में ट्रू डालते हैं, how did this function really work? ये क्या करेगा, 55,000 उठाएगा यहाँ से इस first value के लिए, it's going to go in that other table. इस column में जाके इसने search करना है. Okay, so सबसे पहले इसने zero search किया. Okay, zero 55,000 के equal नहीं है, और 55,000 क्योंकि zero से बड़ा है, इसको लगेगा कि अच्छा, remember ascending order के अंदर है ना, इसको लगेगा अच्छा zero के बाद आना चाहिए 55,000, तो ये आगे move करेगा. Okay, यहाँ पे move करेगा. ओके, यहाँ पे इसने देखा 55,000 इज ग्रेटर देन 50,001, तो ये और आगे मूव कर गया इस सेल के ऊपर. ओके, यहाँ पे आके इसे पता चला कि अच्छा मैं तो 100,001 पे पहुंच गया और मैं सर्च कर रहा था 55,000, तो आई हैव लेफ्ट 55,000 समवेयर बिफोर. तो ये क्या करेगा, इससे प्रीवियस वैल्यू पे जाएगा और उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो यहाँ पे आ रहा है उसको रिटर्न कर देगा. सो वी गेट 7% रिटर्न हियर. Returned here. ठीक है, and that's exactly what we wanted.
सिमिलरली 750,000 यहां से सर्च करना शुरू किया जीरो पे, अच्छा 750,000 इज ग्रेटर देन जीरो, यहां पे मूव कर गया, 750,000 इज स्टिल ग्रेटर, आगे मूव कर गया, यहां पे भी इससे भी बड़ा है, फिर आगे मूव कर गया, इससे भी बड़ा है, फिर आगे मूव कर गया, यहां पे आके इससे पता चला कि मैं तो आगे निकल गया हूं. So now it's going to go back to the previous value, और यहां पे जो भी आ रहा है इसको रिटर्न कर देगा, दैट इज 15%. ठीक है, सिमिलरली 132,000 ऊपर से स्टार्ट किया, जीरो से बड़ा है, 50,000 से बड़ा है, 100,000 से भी बड़ा है, इससे भी आगे चला गया, 150,000 से छोटा है, इससे प्रीवियस वैल्यू पे जाके ये 10% रिटर्न कर दिया. ठीक है, 100,001 जीरो से स्टार्ट किया, नहीं मिला, 50,001 पे गया, नहीं मिला, 1,001 ये तो उसे एग्जैक्ट मैच मिल गया, तो इसी पे इसको यहाँ पे 10% रिटर्न कर देगा, ये आपको 10% वैल्यू मिल गया. सो आपको सारे पे आउट रेट्स आपने इस तरह ऑटोमेटिकली कैलकुलेट कर लिए, गिवन दैट कि आपने अपने ओरिजिनल टेबल को सही तरह से अरेंज किया है कि उसको असेंडिंग ऑर्डर में मिनिमम वैल्यूज आपने यहाँ पे डाल दिए और उसके कॉरेस्पॉन्डिंग पे आउट रेट्स डाल दिए. तो आपको कमीशन कैलकुलेट करना है, दैट्स फेयरली इजी. आप कमीशन किस तरह कैलकुलेट करेंगे, दैट सेल्स अमाउंट मल्टीप्लाइड बाय दिस पे आउट रेट, कमीशन का परसेंटेज है, तो एंटर कर दिया, ये आपको सबके कमीशन आ गए लाइक दिस, और आपने कमीशन सबके इस तरह से कैलकुलेट कर लिया. ठीक है, सो यावर माशाल्लाह इज अर्निंग $112,000, सो ये आपके पास सबके कमीशन आ गए. राइट, एनी क्वेश्चन ऑन दिस? Does it make sense? So, देखें, आपको instead of using all those nested if conditions, आपने simple VLOOKUP formula use किया आपने, और आपको ये values यहाँ पे return. जी उसामा, you have a question? Sir, I totally understand this. But sir, मुझे scenarios मैं थोड़ा future में जाके scenarios इसके जो हैं वो predict कर रहा हूँ. सर मुझे लगता है ये जो आपने ये जो रेंज का सिनेरियो दिया हुआ है ये फॉर्मूला शायद बना ही इसके लिए है सिर्फ द ओनली पर्पस. उसामा आपकी आवाज थोड़ी देर में सॉरी बंद हो गई दरमियान में. सर मैं कह रहा था कि मैं थोड़ा सा फ्यूचर में इसे प्रेडिक्ट कर रहा हूँ इस VLOOKUP फंक्शन को. सर हमारे पास जो सिनेरियोस आ सकते हैं इन फ्यूचर में सर वो ट्रू के साथ सर बिल्कुल ट्रू के साथ सर जो हमारे पास सिनेरियोस आ सकते हैं वो सिर्फ ये सेल्स के इसी रेंज में आ सकते हैं सर. सर इसके अलावा तो आई डोंट थिंक सो कि कोई सिनेरियो आएगा हमारे पास लाइक अच्छा लेट्स थिंक अबाउट टैक्स कैलकुलेशन. टैक्स का किस तरह से कैलकुलेट करते हैं? रिमेंबर आप लोगों में से कितने लोग टैक्स पेयर्स हैं, एज इन जो भी लोग जॉब्स करते हैं ऑल ऑफ यू पे टैक्सेस राइट. So you have income tax slabs, remember that if you're earning, let's say from 0 rupees to if you're earning up to 600,000 rupees a year, aapke jo hai wo income tax ek aur rate pe jo hai wo calculate hota hai. I'm not sure, I don't remember what that is. I think it's 2% or 5%, it's very low. But then 600,000 say, let's say 1.2 million a year pay, you pay a different percentage. Usse upar, let's say 1.2 million se lekar 2.4 million tak you pay something else. 2.4 million say 3.6 million tak you pay something else. So us tarah se slabs bani hui hai. So you can also use this formula, this simple VLOOKUP formula to calculate, for example, your tax liabilities at the end. So again, usme bhi slabs hoti hain aur unko aap use kar sakte hain is calculation ke liye. So it works very similarly ki aapke paas minimum values yahan par hongi aur uski base par har slab ki minimum value yahan pe dalenge aap aur uske corresponding tax percentage dalenge. So you can make your own tax calculator using this function like this. Theek hai?
ठीक है. सो द एग्जाम्पल्स वेयर इट्स गोइंग टू वर्क इज आर गोइंग टू बी वेरी सिमिलर, जहां पे एक रेंज के ऊपर आपने कोई वैल्यू असाइन करनी है. ठीक है, सो दैट्स दिस दैट्स सॉर्ट ऑफ द टेम्पलेट दैट इट्स गोइंग टू वर्क ऑन, कि कोई रेंज है और उस रेंज के ऊपर आपने कोई वैल्यू असाइन करनी. ठीक है, सो दैट्स वेयर इट्स गोइंग टू बी यूजफुल. रिमेंबर द ग्रेडिंग एग्जाम्पल दैट वी डिड, जहां पे हमने देखे इतने सारी इफ कंडीशंस लगाई हैं ओनली फॉर असाइनिंग दीज फोर ग्रेड्स. अब लेट्स से मैं अपने ग्रेडिंग क्राइटेरिया को थोड़ा सा चेंज करता हूँ और मैं यहाँ पे रिमूव प्रीवियस ग्रेड्स फ्रॉम हियर, नीचे वाली भी सारी वैल्यूज मैं यहाँ से खत्म ही कर देता हूँ. कि मुझे पहले इतनी लंबी नेस्टेड इफ कंडीशन लगानी पड़ी थी, राइट, ओनली फॉर यूजिंग दीज ग्रेड्स. बट रिमेंबर इन यू मस्ट नो फ्रॉम योर यूनिवर्सिटी इयर्स, आपके पास तो एक्चुअली में बहुत सारे ग्रेड्स होते हैं, फ्रॉम ए प्लस टू ए, ए माइनस, बी प्लस बी, बी माइनस, सी प्लस सी, सी माइनस, देन यू हैव डी प्लस एंड डी, एंड देन यू हैव एन एफ. तो यू हैव गॉट लाइक 10 11 डिफरेंट ग्रेड्स. Imagine if you had to grade that using those nested if conditions. Aapko kitne sare if conditions apply karne padenge? You'll have to apply all those 10, 11 if conditions nested one after the other. And that's going to take you quite a while to do that, right? But VLOOKUP function can make it a lot easier for you. So let me just add a few other grades yahan pe. Let's say D, E, F. So I've added these grades here. But if you score above 90 or above, you get A. If you score 80 or above, you get B, and so on. यहाँ पे E, and then below 50, you get an F. अब देखें इस पे आपको if conditions लगा के ये grading करनी होती, तो आपको 6 या एटलीस्ट 5 आपको इफ कंडीशंस आपको अप्लाई करनी पड़ती, एंड दैट्स अ लॉट, राइट. आपका फॉर्मूला कुड बिकम क्वाइट कॉम्प्लिकेटेड. बट इसको आप थोड़ा सा अगर चेंज कर लें, थोड़ा सा अपडेट कर लें इस टेबल को, और इस तरह से फॉर्मुलेट कर लें कि आप वी लुकअप फंक्शन यूज कर सकें, तो इट्स गोइंग टू बिकम अ लॉट इजियर फॉर यू टू वर्क विद दिस. सो लेट मी शो यू हाउ you can do this. So remember, VLOOKUP function use करने के लिए जो चीज आपने search करनी होती है, that has to be in the first column, and उसमें true वाली input use करने के लिए it also has to be sorted. क्योंकि हमें minimum values चाहिए होती हैं हर range के अंदर. So remember, A किस range के लिए है? A is for 90 to 100. Right, or 90 to 100. B is for 80 to less than 90. C is for 70 to less than 80, and so on. इस तरह से ये slabs हैं, इनकी minimum values आपको पता चल रही है कि ये A की minimum mark जो है 90 है, B का minimum mark 80 है, C का minimum mark 70 है, E का minimum mark 50 है, F का minimum mark क्या है बाजू में? Anyone? F के लिए आपको मिनिमम कितने मार्क्स चाहिए? ग्रेड F के लिए मिनिमम कितने मार्क्स चाहिए आपको? जीरो, राइट. सो F इज फेयरली इजी, जीरो मार्क्स से भी आपको F मिल सकता है. सो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? आपको इसको ग्रेडिंग क्राइटेरिया को थोड़ा सा रीअरेंज करना, ठीक है. सो फर्स्ट थिंग इज यू आर गोइंग टू एक्सचेंज द पोजिशन ऑफ दीज कॉलम. तो आपको मार्क्स पहले चाहिए, बिकॉज रिमेंबर आपको मार्क्स की बेस पर ग्रेड असाइन करना है ना, तो मार्क्स आपके पास लेफ्ट वाली साइड पे होना चाहिए एज कम्पेयर टू ग्रेड्स. मार्क्स पे सर्च करना है, मार्क्स की बेस पर आपको ग्रेड असाइन करना है. सो दैट्स द फर्स्ट थिंग. आपको मार्क्स लेफ्ट पे चाहिए, ग्रेड आपको राइट पे चाहिए. इसके लिए क्या कर सकते हैं, आप मार्क्स को सेलेक्ट करें इस वाले कॉलम को,
इसको आप कर दें कट कर दें, कंट्रोल एक्स कर दें, कट ग्रेड जो सेल है इस पर जाके आप राइट क्लिक करें और इस पर आप कर दें इंसर्ट कट सेल्स. देखें इट डज द जॉब फॉर यू फेयरली क्विकली. मार्क्स को उसने कट करके वहां से इधर इंसर्ट कर दिया और ग्रेड जो है उस ऑटोमेटिकली राइट साइड पर चला गया उस तरह से. ठीक है, दैट्स द फर्स्ट थिंग यू नीड. लेकिन there's another problem here, and that is कि marks हमें ascending order में चाहिए. ठीक है, तो हमने automatic already ये तो कर लिया हुआ है कि minimum values हर slab की आ रही है. अच्छा, A की minimum value 90 है, that's fine. B की value minimum 80 है. F की हमें change करनी पड़ेगी यहाँ पे, इसको हम 0 कर देते हैं. minimum value F के लिए minimum 0 चाहिए, E के लिए minimum 50 चाहिए, and so on. ठीक है, और अब उसको असेंडिंग ऑर्डर में करना पड़ेगा मार्क्स को जाके. सो देयर टू वेज ऑफ थिंकिंग अबाउट दिस. अब डेटा में जाके फिल्टर अप्लाई कर दें, इन दोनों को सेलेक्ट करके इस तरह से फिल्टर अप्लाई कर दें और आप इसको सॉर्ट कर सकते हैं यूजिंग दैट. फिल्टर के बगैर भी आपको बस देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ रही होती है, आप उसको यूज करके आप ये मार्क्स वाले कॉलम को इस तरह से सॉर्ट कर सकते हैं ए टू जी. ये उसने उसको सॉर्ट कर दिया तो ऑटोमेटिकली बाकी को भी वो अपडेट कर देता है इस तरह से उस पूरे टेबल को. ठीक है, नाउ दिस इज इन अ शेप दैट यू कैन यूज इट फॉर द VLOOKUP फंक्शन. लेट्स सी हाउ वी कैन एक्चुअली अप्लाई इट नाउ. अब क्या करेंगे, स्टार्ट द VLOOKUP फंक्शन. लुकअप वैल्यू आपको 79 को सर्च करना है. 79 को कहां पे जाके सर्च करना है, इस टेबल के अंदर सर्च करना है, टेबल को फिक्स करना है. स्टार्ट अगेन, ये लुकअप वैल्यू है, ये आपकी टेबल अरे है, इस टेबल में सर्च करना है, इसको आपने फिक्स कर देना है. कौन से कॉलम से आपको वैल्यू उठानी है, आपको ग्रेड चाहिए, दैट्स इन द सेकंड कॉलम. देन यू यूज द ट्रू फंक्शन, ट्रू इनपुट देयर, इसको आप क्लोज कर दें. And that's it. That's the whole formula that you need. Instead of those five if conditions, five nested if conditions, you have a simple VLOOKUP apply kar diya, and you get this grade here. So extend kar de niche, and that's it. All your grading is done. Right? All your grading is done automatically. You just have to formulate this table in a way that jo cheez aapne search karni hai wo first column mein aa raha ho. और उनकी मिनिमम वैल्यूज आ रही हो हर स्लैब की और वो असेंडिंग ऑर्डर के अंदर हो. एंड देन यू कैन अप्लाई दिस VLOOKUP फंक्शन लाइक दिस. इसको भी हम अपडेट कर देते हैं आप अकाउंट्स को सबको. सो डी ई आपकी अकाउंट्स की सारी अपडेट हो गई. ई और एफ तो हमें मिले नहीं, कोई ग्रेड था नहीं, 60 से कम मार्क्स नहीं थे किसी के इस रेंज के अंदर. सो ई और एफ में 0 आ रहे हैं, but the rest are like this. Theek hai, any questions on this? Is this clear to everyone? Any issues? Let's have a 1 minute break and then we'll move on from here. Let me know in this break if it's clear to you or if you have any questions. So VLOOKUP with true can be used when you have slabs like this, or on slabs ki base ki aapki minimum value ki basis par aapne koi kisi aur column se value uthani ho. Theek hai, ranges ko use karna jab aapne is tarah ek table ki ek table mein ranges padi hui hain wahan se aapne value uthani hai, this is how you can do it. Instead of the false input you can use this true input instead. Okay, let's have a 1 minute break and we'll start from this text sheet after that. So we've done quite a lot. We've done almost everything that we wanted to do using, we've done everything that we, every function that we wanted to do using numbers. Now we're going to move to some text functions after this. Okay.
So today we'll be able to cover some of this, and then we'll take it on from here tomorrow as well. Okay, so let's start in a minute. सर प्लीज पिछला जो सा पेज है ना कमीशन टेबल वाला वो दोबारा से एक दफ़ा उसमें फार्मूलाज दिखा दीजिए जो आपने पे आउट रेट और कमीशन यूएसडी में पुट किए हैं वी लुकअप फार्मूलाज. Is this what you want? जी उसामा. सर आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट क्वेश्चन है बट रिलेटेड टू आवर कोर्स. सर विल वी कवर मैक्रोस इन आवर कोर्स? नो मैक्रोस विल नॉट बी कवर्ड. ओके सर. एंड हाउ मेनी क्लासेस वी आर लेफ्ट विद? So this is our it's our sixth session. So we'll have we're almost halfway. We'll have about 5 to 6 more sessions. Okay, thanks. So since you asked, let me show you what we are left with. So we've covered a lot of ground already, and let me see if I've got that page somewhere here. Okay, let me try. I don't remember exactly. Just got Java. Okay, so we've covered a lot of these things. We've covered introduction to spreadsheets. We've covered this thing, entering, editing, formatting data. That's basic. Those are basic things. Formatting numbers, dates. We need to spend some more time on this. Filtering and sorting data. We looked at it briefly in the overview. लेकिन हम इसको देखेंगे. इसको probably we'll be looking at it tomorrow. How we can filter text and numerical data. We're done with this, performing calculations, basics. We're done with common statistical functions. We're done. So this is where we are. We've done
logical functions. So there are a couple of them that we still need to discuss. So yeah, so this one is left if error. I should have shown this to you earlier, but we can discuss it. So our text functions rehte hain. We need to cover some ground on filtering and sorting data. Then we're done with lookup functions as well. These last three pointers are what we will be left with after that. And so that's going to be one session here. That's going to be 1.5 sessions. So two sessions there. So three, about six. Yeah, so you can assume around six sessions more after this. So around 5 to 6. In total, we'll have about 11 to 12 sessions. Okay. Okay, somebody had their hand raised. Okay, great. So I hope all of you understand what we have covered until now. So let's move on to some text functions. Okay. So a lot of times you have information given like this. Aapke paas data hota hai koi, you've got month column, you have a year column, you can also have a date column. Let's say you want all of this information in one single cell. Aapko month or year ek cell ke andar chahiye. और उसका आप कोई फॉर्मेट डिसाइड कर सकते हैं मंथ डैश ईयर आई थिंक यू कुड लुक एट इट लाइक दिस और यू कुड हैव लेट्स से मंथ स्पेस ईयर यू कुड हैव लेट्स से मंथ कॉमा स्पेस ईयर स्टैंडर्ड फॉर्मेट सो वी कुड लुक एट समथिंग लाइक दिस हमें इसको चेंज करना है ये जो मंथ और ईयर अलग अलग कॉलम्स के अंदर लिखे हुए हैं इनको आपने क्या करना है यू वॉन्ट देम इन a single cell. ठीक है? तो basically, essentially what you want to do is कि आपने इनको combine करना दोनों cells. ठीक है? उसके लिए we have got this formula in Excel that's called concatenate. Concatenate formula क्या करता है? दो formulas, दो cells के अंदर या दो से ज़्यादा cells के अंदर जो भी values होती हैं उनको combine कर दे. Okay, so it can have as many arguments as you want. All of them should be text, and you can. All of those arguments are going to be combined together, merged together. Okay, so for example, यहाँ पे आपको अगर करना होता, the first argument could be January, the second argument could be this 2017 from here. इसको अगर आप close करेंगे, get something like this, January 2017. ठीक है? अगर आपको उसकी फॉर्मेटिंग थोड़ी बेहतर करनी है तो आप क्या करें A2 और B2 के दरमियान में यू कैन हैव अनदर टेक्स्ट अब उसको आप खुद से टाइप कर लें यहाँ पर एग्जांपल इनवर्टेड कॉमास के अंदर हमेशा टेक्स्ट आप लिखते हैं कॉमा एंड स्पेस एंड देन यू क्लोज द इनवर्टेड कॉमा सो दिस इज योर सेकंड आर्गुमेंट आपको और आपने कॉमा बाहर डाल दिया सो दैट यू हैव द थर्ड आर्गुमेंट आफ्टर दैट सो फर्स्ट आर्गुमेंट इज A2 The second argument is space, is comma and space. Okay. The third argument is B2. ये वाला cell. इसको आप enter करेंगे. You've got this nice formatting like this. इसको आप extend कर दें. अपने उस सब को. इन दोनों cells को combine कर दिया like this. So this is what the concatenate function can do. All right. अच्छा आप एक और भी चीज देखेंगे कभी कभी हमने जब वो काउंट इफ फंक्शन भी यूज कर रहे थे उसके अंदर भी वी सॉ देयर इज अनदर वे ऑफ जॉइनिंग ऑफ मर्जिंग मल्टीपल टेक्स्ट एंड दैट इज बेसिकली कि अब इक्वल टू साइन डाला आपने फर्स्ट सेल उसके बाद अब एंड अगर डाल देना ये साइन एंड दिस ऑल्सो सर्व द सेम पर्पज एज द कंकैटिनेट फंक्शन यू नो कंकैटिनेट में ऑफकोर्स दिस मोर फ्लेक्सिबिलिटी ये अब एंड डाला आपने ये आपने ये डाल दिया ये आपको उस तरह से ये भी कंबाइन करके दे देगा
All right. So if you have to add it in the inverted commas, I'm not sure if it's going to work, but let me try. Inverted commas, you have to add it in the and add it. So yes, it works. Similarly, and function B, that same thing achieve kar raha hai ke, usi order ke andar un sab ko combine kar deta. So A2 and comma space and B2, and it gives you the same result like this. You can extend it and you get the same result. Theek hai? So this is how you can merge or combine different cells. Okay. Achha. इस पे कोई क्वेश्चन किसी का? ओके सो आई थिंक इट्स क्लियर. लेट मी एक्चुअली जस्ट नोट डाउन कि हमें और कौन से फॉर्मूलास करने हैं. So right, mid, length, trim. यहाँ पे लिख लेते हैं हम साइड पे right, mid, left भी कर लेंगे, length, trim. What else? Lower, upper, if error. Okay. Yeah. Lower, upper, search and find. These are also related. Length and trim. Okay. Now let's see how different functions can be used here. I'm going to be a bit quick about this, because I just want to quickly give you an overview of these functions. And tomorrow we'll see some relatively complicated applications of these, of some of these. So aapke paas kuch text functions hote hain that can extract some text on some text based on some conditions from a cell. So फॉर एक आपके पास फंक्शन है राइट फंक्शन. ठीक है, राइट फंक्शन क्या कर सकता है? इट हैज टू आर्गुमेंट्स. फर्स्ट आर्गुमेंट इज टेक्स्ट, कि आपको कौन सा टेक्स्ट चाहिए, किस टेक्स्ट में से आपको कोई चीज एक्सट्रैक्ट करनी है. द सेकेंड आर्गुमेंट इज द नंबर ऑफ कैरेक्टर्स दैट यू वॉन्ट टू एक्सट्रैक्ट फ्रॉम दैट. ठीक है, द फर्स्ट आर्गुमेंट इज किस सेल से आपको टेक्स्ट उठाना है. The second argument is कि आपको कितने number of characters उठाने हैं. So first argument में हम ये cell डाल देंगे. इस cell से आपको कोई चीज extract करनी है. Write function क्या करता है? It extracts characters from the right side of a text. Right से start करेगा और वो number of characters जो है वो count करना शुरू कर देगा जितने भी आपने वहां पे input किया हो. So let's say मुझे यहाँ पे ये चार नाम लिखे हुए हैं, मुझे इनके लास्ट नेम्स चाहिए. ठीक है, इनके लास्ट नेम्स चाहिए. सो दैट्स बिलाल, गौहर, अजहर एंड अरहम. अब क्योंकि देखें ये मैंने एग्जांपल इस तरह से लिखी है कि ऑल ऑफ दीज हैव फाइव लेटर्स इन देयर लास्ट नेम्स, तो आपको कितने नंबर ऑफ कैरेक्टर्स चाहिए? यू नीड फाइव कैरेक्टर्स फ्रॉम द राइट साइड. ठीक है, राइट साइड से आपको फाइव कैरेक्टर्स चाहिए. सो आप क्या करेंगे? द सेकेंड डॉक्यूमेंट इज गोइंग टू बी फाइव लाइक. You close the bracket, you get Bilal as the return. And similarly for the rest of them. So right side say you can extract some number, some characters based on whatever condition you have input there. Okay? Okay, this is how the write function works. Up right side se aap kuch bhi cheez extract kar sakte. ओके, सिमिलरली आपके पास एक लेफ्ट फंक्शन भी होता है. तो आप लेफ्ट साइड से
can extract a certain number of characters. So for example, ye dekhiye aapke paas ye sare month names hain yahan pe, right? You've got all these month names. Let's say instead of writing all of this like this, ye sab ko main alag alag pure pure month names likh raha hu. You see a lot of times you just see the first three letters. Jan, Feb, Mar, APR, and then you have May, JUN, JUL. Aapke paas sirf first three letters hote hain for the months generally. Theek hai, jab aap aksar short form mein likhte hain, you write like that. So let's say aapko wo extract karne hote hain. We have a function called left for that. Left kya karta hai? Left extracts some characters from the left of a text. लेफ्ट ऑफ अ सेल आपको किस टेक्स्ट से किस सेल से उठानी है वैल्यूज आपको इस सेल से उठानी है यहाँ के लिए जनवरी से हाउ मेनी कैरेक्टर्स डू यू वांट थ्री कैरेक्टर्स इसको आप क्लोज कर दें यू गेट जैन एज द रिटर्न सिमिलरली आप इसको एक्सटेंड कर दें अंटिल द एंड यू गेट ऑल दिस रिजल्ट लाइक दिस ठीक है तो लेफ्ट फंक्शन क्या करेगा इट कैन एक्सट्रैक्ट द स्पेसिफाइड नंबर ऑफ कैरेक्टर्स फ्रॉम द लेफ्ट ऑफ अ टेक्स्ट अब इसी को देखें अगर आपने इस concatenate के अगर आप साथ यूज करें फॉर एग्जाम्पल सो concatenate हमने करना था हम लेट्स से हमें इस तरह का फॉर्मेट चाहिए मंथ मंथ की फर्स्ट थ्री लेटर्स ओनली एंड स्पेस एंड दैट देन ईयर इस तरह का हमें फॉर्मेट चाहिए लेट्स से सो व्हाट कैन वी डू इन दिस केस हम क्या कर सकते हैं हम concatenate के अंदर left use कर सकते हैं फॉर एग्जाम्पल concatenate से स्टार्ट किया हमने ओके द फर्स्ट आर्गुमेंट शुड बी कि इसकी फर्स्ट थ्री वैल्यूज आप फर्स्ट थ्री कैरेक्टर्स आपने यहां से उठाने दैट्स द फर्स्ट आर्गुमेंट अब इसके अंदर नेस्ट कर दे लेफ्ट फंक्शन कि आप इस टेक्स्ट में से फर्स्ट थ्री वैल्यूज आप उठा लें ठीक है डजंट मेक सेंस टेक्स्ट वन क्या हो गया लेफ्ट से आपने थ्री कैरेक्टर्स उठानी है फ्रॉम द सेल ये आपके concatenate के अंदर फर्स्ट वैल्यू होगी सेकेंड वैल्यू क्या चाहिए हमें स्पेस चाहिए हम यहाँ पे स्पेस डाल देते हैं इनवर्टेड कॉमास के अंदर थर्ड वैल्यू हमें क्या चाहिए ईयर चाहिए यहाँ पे ईयर को इनपुट कर देते हैं लाइक दिस व्हेन यू क्लोज द ब्रैकेट यू सी समथिंग लाइक दिस ठीक है सो इफ यू वांटेड टू डू एनीथिंग लाइक दिस You can simply use these formulas instead of doing manual work here. All right. So इसपे मैं लिख देता हूँ ताकि आपके पास फाइल में रहे इस तरह से यहाँ पे and function use किया है यहाँ पे हमने month ये वाला format use किया ठीक है So this is how the left function can work. Similarly, you've got a mid function. So as you can guess, right क्या करता था? Right से values उठाता है. Left क्या करता है? Left से values उठाता है. Mid क्या करना चाहिए? It's going to extract some values from the middle of the middle of the text. Text के दरमियान से कहीं से कुछ values उठाएगा. Right? So let's say you've got those same names. हमें क्या चाहिए? इनके last names की First three characters चाहिए, right? So from Bilal we need B-I-L, from Gohar we need G-O-H, from Azhar we need A-Z-H, from Arham we need A-R-H, from Jaleed we need J-A-L. So that's what we want. ठीक है middle दरमियान से हमने कोई भी number of characters उठाने Okay. इसके हम देखते हैं arguments क्या है इसके अंदर we've got three arguments now. ठीक है because इसमें देखते हैं क्या क्या चीज आपको स्पेसिफाई करनी है फर्स्ट आर्गुमेंट इज द सेम कि किस टेक्स्ट में से आपके किस टेक्स्ट के मिडिल से आपको कोई वैल्यू उठानी है दैट्स द सेम टेक्स्ट इस सेल से आपको वैल्यू उठानी है या आपने यहाँ पे फर्स्ट इनपुट कर दिया देन यू हैव गॉट द स्टार्ट नंबर का मतलब है कि आपको कहाँ किस कैरेक्टर नंबर से आपको स्टार्ट करना है अपना टेक्स्ट यहाँ पे सो कैरेक्टर में स्पेस भी काउंट होती है सो फॉर एग्जांपल ए बिलाल में देखें ए के बाद वी हैव अ स्पेस सो फर्स्ट कैरेक्टर इज ए
The second character is space. The third character is B. तो B से start करना है, ठीक है? So start number में हम क्या करेंगे? हम कहेंगे third character से start कर, ठीक है? And then it's the number of characters. क्या आप third character से start करना है, ठीक है? लेकिन फिर उससे start करके आपको कितने characters चाहिए? That's the third argument. So B से start करके, let's say मुझे तीन के बजाय, let's say I need four characters. So I can type 4 there. That's the number of characters that I need. I close the bracket and I get this return. Okay? Third character se start karke, we're going 4 correct characters after that. So this is how the mid function can work. Aap start number batate hain kahan se start karna hai, and you tell कि आपको कितने नंबर ऑफ कैरेक्टर्स एक्सट्रैक्ट करने हैं. एनी क्वेश्चन ऑन दिस? ये कह रहे सबको सर ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स नहीं है, लाइक कुछ नाम बड़े भी होते हैं सर, कुछ छोटे भी होते हैं, तो वो एग्जैक्टली सो यस, सो दैट्स टोटली करेक्ट. बट राइट नाउ ऑल वी ट्राइंग टू डू इज वी ट्राइंग टू अंडरस्टैंड how these functions work. We practically will see some examples ki ye kahan kahan pe aap kis tarah se use kar sakte hain, how you can combine these functions with some other functions. For example, agar names ki length of course different ho sakti hai, so you want a way ki jo number of characters ya jo start number hum yahan pe input kar rahe hain, hum ye manually input karne ki bajaye we have some way of doing this dynamically. कि आप ये खुद से आप ये फंक्शन जो है फिगर आउट करें कि नंबर ऑफ कैरेक्टर्स कितने हैं उसके अंदर, नाम की लेंथ क्या है. तो यू कैन हैव फंक्शंस इनसाइड ऑफ अनदर फंक्शन एंड देन इट विल वर्क. बट बिफोर वी आर एबल टू डू दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड हाउ दीज सिंपल फंक्शंस वर्क. ठीक है, अभी हम सिर्फ ये देख रहे हैं कि अच्छा ये फंक्शंस जो हैं उनके ये आर्गुमेंट्स होते हैं और ये इनकी आउटपुट होती है. दैट्स ऑल वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड राइट नाउ. ठीक है, हम प्रैक्टिकल एग्जांपल इसके देखेंगे. Okay, so this is how right function works, this is how left function works, this is how the mid function works. We have another function called len, and that's the length function. Okay, so for example we've got the month names here. Hum yahan pe kya kar sakte hain, we could have length of months. Yes, हम इस तरह कर देते हैं कि number of letters in months name. आप कैसे calculate कर सकते हैं? You got this function length. It returns the number of characters in a text string. ठीक है, इसका सिर्फ एक argument है. आपने बस फिर टेक्स्ट इनपुट कर देना है जिसकी आपको लेंथ कैलकुलेट करनी है. तो हमने ये टेक्स्ट इनपुट कर दिया. दैट्स इट. टेल्स यू इट हैज 7 लेटर्स. कि J A N U A R Y. देयर आर 7 लेटर्स. यू कैन एक्सटेंड इट एंड दीस आर ऑल दीस आर द नंबर ऑफ लेटर्स इन ईच ऑफ दोस मंथ्स. ठीक है, 7 8 5 5 एंड सो ऑन. दिस इज हाउ द लेंथ फंक्शन कैन वर्क. Okay. Acha. So we'll continue from here tomorrow. Since the time has ended, I would not go beyond this time. Taki aap logon ke agar koi other commitments hain, you are not disturbed. We have covered these for today, and we'll continue from here tomorrow, and then we'll see some examples where they are actually very useful and they're really needed. Okay, we continue from here tomorrow. We stop here. Abhi aaj humne ye teen functions discuss kiye. Kal jo hai, we'll move on from here. So let me know if you have any questions. I'm going to be here for the next 10 or 15 minutes. Aaj jo humne jo bhi kuch cover kiya hai, if you have any questions, let me know. So that's the first
priority. Then if you have any questions from whatever we've done until now, from any session before, you can also discuss that if there are no questions on today's session. So we're ending today's session officially. So if anybody wants to leave, you're free to leave. Those of you who have questions, you can stay back and ask. All right, so let's stop here. Those of you who want to leave, Allah Hafiz, and see you tomorrow, inshallah. Okay, any questions? Yes, Usama. Sir, my question is about VLOOKUP function. Sir, hum ise matlab hamare paas jab requirement ya to hume banani padegi ya hamare paas hogi whenever VLOOKUP lookup value will only be in extreme left position, then yes. We will use, and otherwise we will use index match, right sir? Yes, so it does not necessarily have to be on the extreme left position in the sense ke zaruri nahi hai ki table ke andar usi tarah padi ho. For example, yahan pe hum jab VLOOKUP use kar rahe the, even though tier minimum jo hai, it's not the left most column in this table, lekin jab humne value yahan pe input ki, jab humne iske andar table value yahan pe input ki, ye table array jo dali hai, is table array ki ye left most column hona chahiye. आप टेबल अरे इस तरह से दे देंगे कि वो स्टार्ट वहां से हो रहा हो कि जो आपने सर्च करना है वो फर्स्ट कॉलम के अंदर आ जाए. ठीक है, yes, that's what लेकिन इसकी लिमिटेशन क्या है? अगर आप यहां से सर्च कर रहे हैं, इसको सर्च करके यू कैन नॉट गेट दिस रेंज, आप लेफ्ट साइड से कोई चीज नहीं उठा सकते. दैट्स द लिमिटेशन. इसका हमने वर्क अराउंड देखा था कि या तो इसको आप कॉलम को कॉपी पेस्ट करके राइट साइड पे ले आए, बट दैट्स नॉट रिकमेंडेड. यू वुड instead use index match in that case. Right, sir.